तुम दिल की धड़कन में रहते हो सो हेलो गाइज, कैसे हो आप सभी। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। वेलकम आवर यूट्यूब चैनल लक्की चार्मन बॉक्सर। फ्रेंड्स, आज मैं फिर हाजिर हूँ एक और नए टॉय के अनबॉक्सिंग का वीडियो लेकर, जिसका नाम है ड्रम कीबोर्ड। यस फ्रेंड्स, ये एक छोटे बच्चों के लिए टॉय है जिसका कंप्लीट नेम है इलेक्ट्रॉनिक ड्रम विद ऑर्गन कीबोर्ड। फ्रेंड्स, इस साइड में इसकी कुछ स्पेशलिटीज दे रखी है जिसको आप जूम करके आसानी से पढ़ सकते हो। वैसे इतनी कोई इंपॉर्टेंट नहीं होती है, फिर भी अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप देख सकते हो। और फ्रेंड्स, बात करते हैं इस साइड की, तो इस साइड में भी इसकी कुछ डिटेल दे रखी है कि इसका हैंडल है, इसका स्विच और ये कीबोर्ड है। तो ये सारी डिटेल आप आसानी से देख सकते हो। और यहाँ पे दे रखा है इसका बैटरी कंपार्ट, जिसमें ए प्लस साइज की 3 बैटरी डलेगी। यहाँ पे फ्रेंड्स इसकी वार्निंग दे रखी है कि ये चोकिंग हैजार्ड है, यानी कि इसमें छोटे छोटे पार्ट्स है जो बच्चों के लिए हार्मफुल है, यानी कि ये 3+ ईयर्स ओल्ड बच्चों के लिए है। तो फ्रेंड्स, ये तो हो गई इसकी डिटेल। अब मैं करता हूँ इसको ओपन, और ओपन करके देखेंगे इसकी परफॉर्मेंस और टेस्टिंग। तो फ्रेंड्स, मैंने इसकी टेप काट ली है, आप वीडियो में बने रहें। फ्रेंड्स, यदि आपने ये टॉय पहले देखा है तो वीडियो को लाइक करें, और आपको इसकी परफॉर्मेंस कैसे लगी थी उसका आप जरूर कमेंट करें। तो फ्रेंड्स, हमारा टॉय बाहर आ चुका है, और आप देख सकते हो जो इसकी स्माइली फेस की बनावट है वो कितनी प्यारी लग रही है। फ्रेंड्स, यहाँ पे 2 हैंड्स दे रखे हैं, यानी कि आपका जो किड है वो दोनों हाथों से यूँ प्रेस करके इसको बजा सकता है। अभी कोई साउंड नहीं आएगा बिकॉज इसमें बैटरी डली हुई नहीं है, चाहे हम इसको ऑन ऑफ कुछ भी कर लें। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे ये जो हारमोनियम का जो सा कीबोर्ड होता है वैसा कीबोर्ड दे रखा है, और यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट शेप में डिफरेंट बटन दे रखे हैं जिनसे दबाने के बाद डिफरेंट साउंड आएगा। तो ये तो हो गई इसकी फ्रंट की साइड की बात। अब देखते हैं बैक साइड। तो बैक साइड में फ्रेंड्स यहाँ पे स्पीकर दे रखा है, और यहाँ पे बैटरी कंपार्ट है जिसमें AA+ की 3 बैटरी डलेगी। तो मैं बैटरी डाल लेता हूँ। फ्रेंड्स, आप कमेंट करके बताना कि आपको इसका कलर और जो शेप है वो कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, मैंने अब इसमें बैटरी डाल ली है, और अब देखते हैं इसकी 1 बाय 1 बटन की परफॉर्मेंस। तो मैं करता हूं इसको ऑन। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये ऑन हो चुका है। फ्रेंड्स, पहले मैं जो हारमोनियम के बटन्स दे रखे हैं मैं इनको प्रेस करते हुए आपको एक सॉन्ग सुनाना चाहता हूं, और आप कमेंट करके जरूर बताना कि आपको मेरा सॉन्ग कैसे लगा। तो यस फ्रेंड्स, तुम दिल की धड़कन में रहते हो मेरी इन सांसों से कहते हो बाहों में आ जाओ, सपनों में खो जाओ, तुम दिल की धड़कन में रहते हो तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा सॉन्ग आप कमेंट करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स, एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं आपको, इससे चाहे आपके बच्चे को मज़ा आए नहीं आए, पर उसकी मम्मी को बहुत मज़ा आने वाला है। तो मम्मी लोग, आप ध्यान दीजिए, यदि आपको ये टॉय पसंद आया हो तो आप ज़रूर इसको ऑर्डर कर सकते हो। मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, और आप कमेंट करके बताना कि आपको मेरा सॉन्ग कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, अब ये तो हो गई इस कीबोर्ड्स की बटन की डिटेल। अब देख लेते हैं अलग अलग बटन्स की साउंड। तो ये देखिए, यहाँ पे इसका ये साउंड आएगा, और इस साउंड से ये साउंड आएगा। और प्रेस, अब देखते हैं स्माइली फेस की बटन की साउंड। तो इससे ये साउंड आएगा। अब ये फ्रेंड्स, इससे चाइल्ड लाइपिंग की साउंड आ रहा है, और इससे चाइल्ड वीपिंग की साउंड आ रहा है, और इससे कुछ साउंड है बच्चों का ही, इससे स्माइली, ओले तेली, लल्ला है हमसे लल्ला है बच्चा। तो फ्रेंड्स, आप कमेंट करना कि आपको ये साउंड कैसे लगे, कि आपका बच्चा भी क्या ऐसे ही साउंड निकालता है। तो फ्रेंड्स,
मेरे को ये टॉय बहुत ही मज़ेदार लगा है और छोटा है और छोटे बच्चों के लिए है, पर जो छोटे बच्चों की जो एक्टिविटीज है और उनकी जो काल क्रियाकलाप है वो सबसे अच्छे लगते हैं, मज़ेदार लगते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप आपके बच्चों को कुछ ऐसा एक्टिव अलग से हट के गिफ्ट देना चाहते हो और उसको उसकी एक्टिविटीज़ देखना चाहते हो प्यार भरी, जो आपको लाइफ टाइम याद रहे, तो फ्रेंड्स आप उसको ये टॉय ज़रूर दें, क्योंकि आपका बच्चा इसे खेलते हुए जो एक्टिविटीज़ करेगा वो हो सकता है आपको लाइफ टाइम याद रहे और आपके वो मूवमेंट बहुत ही यादगार रहे। तो आई होप आपका बच्चा सही हो, स्वस्थ हो और बढ़िया हो। इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करना चाहूँगा। फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। चैनल पे नए आए हो तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ऐसे टॉयज़ की अनबॉक्सिंग की वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। और बेल आइकन को भी दबा देना यार, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत। और फ्रेंड्स, आप अपना और अपनों का ख्याल जरूर रखना, बिकॉज यू आर माई यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स। बाय।